जब घर पर ही तैयार हो जाए रेस्टोरेंट से भी बढ़िया कॉफ़ी, तो हमें रेस्टोरेंट जाने की क्या ही ज़रूरत है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका आपके चैनल देसी जायका बाय प्रिंसी में। कैसे हैं आप सब? आज मैं आपके लिए बहुत ही गर्मी की बहुत ही अच्छी रेसिपी लेकर आई हूँ। आपको रेस्टोरेंट जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अगर आपको कॉफ़ी पीने का मन हो, वो भी रेस्टोरेंट जैसा। इनफैक्ट कह सकते हैं कि रेस्टोरेंट से भी अच्छी कॉफ़ी, क्योंकि घर पे बनती है ये, तो इसमें दूध वगैरह हम ज़्यादा यूज़ कर लेते हैं, तो उससे और भी ज़्यादा कॉफ़ी हमारा अच्छा बन जाता है। 1 कप मैंने दूध लिया हुआ है एक ग्राइंडिंग जार में। अब उसमें हम डालेंगे आइस। बहुत ही आसान रेसिपी है, बहुत ही आसान। इससे आसान तो कुछ हो ही नहीं सकता है। तो आप अपने घर पर ज़रूर से ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगी। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ चीनी। चीनी आप अपने स्वाद के हिसाब से कम या ज़्यादा कर सकते हैं। आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो या कम मीठा पसंद हो, उस हिसाब से आप डाल सकते हैं। उसके बाद मैंने इसमें डाला हुआ है कॉफ़ी। आप चाहें तो इसमें थोड़ी सी कोकोआ पाउडर या फिर चॉकलेट भी डाल सकते हैं, उससे और भी अच्छी बन जाती है कॉफ़ी। पर मैंने कुछ भी नहीं डाला हुआ है, सिंपली ऐसे ही से बना डाला है और ये बहुत ही अच्छी बनकर तैयार हुई है। आप अपने घर पर ट्राई करें। इसे मैंने 1 से 1.5 मिनट के लिए ग्राइंड कर दिया। कॉफ़ी बनकर तैयार है। देख सकते हैं कॉफ़ी हमारी बनकर तैयार है। कितना आसान है इसे बनाना, और स्वाद तो क्या ही बताएं, रेस्टोरेंट से भी बढ़िया। अब आपको किसी भी कॉफ़ी शॉप जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। आप घर पर ही बहुत आसानी से बहुत ही स्वादिष्ट कॉफ़ी बनाकर तैयार कर सकते हैं। अब हल्का सा ऊपर से मैंने कॉफ़ी डाल दिया है और इसे अच्छी तरीके से मिक्स कर देंगे। तैयार है हमारी कॉफ़ी। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो मेरे चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि मैं बहुत ही इजी वे में कोई भी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ, जिसे बनाना बहुत ही आसान होता है। आप आसानी से बना सकते हैं। तो वीडियो पसंद आए तो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें। अगर पसंद नहीं आए तो डिसलाइक भी कर सकते हैं। ओके फ्रेंड्स, थैंक यू फॉर वॉचिंग। स्टे कनेक्टेड।